काशी से वापस आते समय ट्रेन में जब नींद लग गई तो 11:15 बजे एक आदमी के खर्राटे, जिसकी आवाज़ गाय के बछड़े जैसी थी, उसने हमारी नींद खराब कर दी। ये सुनिए। मम्मी EMCUR जो बोल रही हो तो कंपनी का नाम है, दवाई का नहीं। हम नेट पे डाल के सर्च कर लिए। हमको दवाई का पत्ता दिखाओ। इन भाई साहब का चेहरा तो रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा है, मगर महोदय दूसरे लोगों को भी सोने दिया करो, खर्राटों पे कंट्रोल करो।